अच्छा जी, हेलो एवरीवन, दिस इज़ मी योर बॉय मुर्तजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम आए हैं बॉक्सर बर्गर, तो शुरू करते हैं हमारा आज का ब्लॉग। लेट्स गेट स्टार्टेड। And now, ladies and gentlemen, heading out to the mound to join them, accompanied by his 13-year-old son, Assad. Please welcome the greatest of all time, Muhammad Ali. अच्छा जी, तो हमारा ऑर्डर हो गया और हमारे साथ है हमारा क्लासमेट भाई। तो कहना चाहोगे? यार बहुत मज़ा आ रही है, गार्डन गार्डन हो रही है। अरे इसी का ऑर्डर क्या किया वैसे? हमने वैसे 2 वॉल्केनो ऑर्डर किए हैं और 2 तो टेस्ट करते हैं कैसे। और हमारे साथ 2 और मुर्गे भी हैं, तो आपको उनसे मिलवाते हैं। ये मिस्टर नैनो। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? मुझे जानते होंगे। वालेकुम सलाम। हाँ जी हाँ। अच्छा जी, हमारे साथ एक और भाई भी हैं। यार रिव्यू के लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि बर्गर ओवरऑल अच्छा था, सॉसेस पैटी वगैरह सब अच्छी थी, पर छोटा था यार, रेट नहीं बोला बड़ा है। फिर हमने दोबारा बड़ा वाला, अगर कोई बॉक्सर बर्गर वाला देख रहा है ना तो सॉरी साइज़। अच्छा जी, बॉक्सर का बर्गर हमने खा लिया और उम्मीद है आपको हमारा ये ब्लॉग पसंद आया होगा। और लास्ट में आरम भाई आपसे कुछ कहेंगे? आरम भाई, नेक्स्ट हमारा स्टॉप पता है कौन सा होगा? और फिर जब हम और ज़्यादा अमीर हो जाएंगे ना, बहुत ज़्यादा अमीर हो जाएंगे, तो फिर ये देखें, वो देखें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।